इसकी हालत बिगड़ने पर परिजनों को उसे गोद में उठाकर अस्पताल की तरफ दौड़ना पड़ गया, लेकिन मरीज की जान नहीं बच पाई। ये देखिए सड़क पर वाहनों की लंबी कतारें, जाम के बीच फंसी एक एम्बुलेंस। लगातार एम्बुलेंस का सायरन बजता रहा, लेकिन वाहनों की लंबी कतार के बीच उसे रास्ता नहीं मिल सका। मरीज की हालत बिगड़ती देख परिजनों ने मरीज को एम्बुलेंस से बाहर निकाला और गोद में उठाकर अस्पताल की तरफ दौड़ पड़े, लेकिन समय पर अस्पताल नहीं पहुंचने के कारण मरीज की जान नहीं बचा सके। दरअसल समस्तीपुर में ओवरब्रिज की मरम्मत का काम चल रहा था और इसी कारण शहर में ट्रैफिक जाम हो गया। लेकिन सवाल ये है कि जब मरम्मत का काम चल रहा था तो वैकल्पिक रास्ते की व्यवस्था क्यों नहीं की गई।